हमको नहीं आया मॉडर्न बन के रहना। हम नहीं सीख पाए दूसरों के सर पे पांव रख के आगे बढ़ने की कला। हमको नहीं आई चाटुकारिता और किसी के खास बनने की दौड़ में हम कभी दौड़ ही ना सके। इसीलिए शायद तरक्की के उस मुकाम तक हम पहुंचे भी नहीं। लेकिन जहां तक पहुंचे हैं और जहां तक जाएंगे, ये यकीन है कि अपनी मेहनत से जाएंगे।